सो ही गाइस, सबसे पहले जो है आप लोग इस मानसून वाली वीडियो को देखो। सो हे गाइस, जैसे कि आपने इस मानसून वाली वीडियो को देखा, इस तरह की मानसून वाली वीडियो को एडिट करना काफ़ी आसान होता है। और दोस्तों, इस तरह की मानसून वाली वीडियो इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब हर जगह पर जो है इस तरह की वीडियो ट्रेंड करती हैं। और इस तरह की वीडियो को एडिट करना बहुत से लोगों को आता नहीं है। अगर दोस्तों आपको कुछ इस तरह की वीडियो को एडिट करना नहीं आता तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिएगा। मैं बताऊँगा कि कैसे आप लोग इस तरह की मानसून वाली वीडियो को एडिट कर सकते हो बड़े आसानी से। और दोस्तों, आपको यह वीडियो पसंद आएगी तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलो कर लेते हैं वीडियो को स्टार्ट। हेलो दोस्तों, इस तरह की मानसून वाली वीडियो को एडिट करने के लिए बीएन ऐप को ओपन कर लीजिएगा। जैसे कि मैं बीएन ऐप को ओपन कर लिया। ओपन कर लेने के बाद दोस्तों, जो नीचे प्लस आइकन है, आप लोग यहाँ प्लस आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। तो जैसे कि मैं प्लस आइकन पर क्लिक कर दिया, फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ जो न्यू वीडियो लिखा है कैची के टाइप में बना है, आप लोग यहाँ पर क्लिक कर दीजिएगा। फिर उसके बाद दोस्तों जो है आप लोग यहाँ वीडियो वाले पर जो है इसे सेलेक्ट कर रहने दीजिएगा। फिर नीचे सेव वाले आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। फिर उसके बाद दोस्तों जो है आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। आपके फ़ोन में जितना भी वीडियो रहेगा आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आप लोग जिस भी वीडियो में मानसून टाइप का एडिट करना चाहते हो, आप लोग उस वीडियो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर जो नीचे नेक्स्ट आइकन आएगा, आप लोग यहाँ नेक्स्ट आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। तो जैसे कि मैं नेक्स्ट आइकन पर क्लिक कर दिया तो देख सकते हो दोस्तों जो है हमारा वीडियो यहाँ पर आ चुका है। दोस्तों एक बार जो है मैं अपने वीडियो को प्ले कर दे रहा हूँ। तो दोस्तों देख सकते हो दोस्तों जो है अभी हमारा वीडियो एकदम नॉर्मल है। और दोस्तों आपको यहाँ पर जो एयरलाइंस में नीचे टूल्स वाला बैलून वाला आइकन देखने को मिल रहा है, आप लोग इस बैलून वाले आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। जिससे जो होगा आपके वीडियो में जो भी इस तरह सॉन्ग जैसे चलेंगे तो उसका भी आ जाएगा, या कुछ आप बोलेंगे तो उसका आवाज़ आ जाएगा रिकॉर्ड करते टाइम। तो आप लोग इस पर क्लिक कर देंगे तो जो वह सॉन्ग रहेगा वह हट जाएगा, म्यूट हो जाएगा मतलब आपके वीडियो में से। फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ जो पीआईपी वाला आइकन है, बीच में जो नीचे टूल्स वाला आइकन है यहाँ पर, तो आप लोग इस पीआईपी वाले आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। फिर यहाँ फोटो वाले आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। फिर उसके बाद दोस्तों जो है आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। और दोस्तों मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ इस तरह से थंडर वाले मतलब स्काई वाले वीडियो जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप लोग वहाँ से ले लीजिएगा। फिर आप लोग इन सभी में से किसी एक वीडियो को आप लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो जैसे कि मैं इस मानसून वाले वीडियो को सेलेक्ट कर ले रहा हूँ, आप लोग इनमें से किसी एक को सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो मैं इसे सिलेक्ट कर ले रहा हूँ। और दोस्तों इन सभी वीडियो को जो है आप लोग मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ले लीजिएगा। सेलेक्ट कर लेने के बाद दोस्तों नेक्स्ट आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। एक वीडियो आप लोग सेलेक्ट करिएगा, फिर यहाँ नेक्स्ट आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। दो वीडियो मत सेलेक्ट करिएगा। तो जैसे कि मैं नेक्स्ट आइकन पर क्लिक कर दिया, फिर उसके बाद दोस्तों जो है हमारा वीडियो यहाँ पर आ गया है। अब दोस्तों जो है आपको इस वीडियो को फिट करना होगा। फिट करने के लिए दोस्तों आप लोग इसे इस तरह से करोगे तो यह फिट हो जाएगा, बट इसमें आपको टाइम लगेगा। तो आपको इसी वीडियो के लेयर पर क्लिक करके रखना है। फिर उसके बाद दोस्तों आप इसे साइड में करोगे तो आपको यहाँ पर फिट वाला आइकन देखने को मिल जाएगा। तो जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों फिट वाला टूल है, आप लोग इस पर क्लिक कर देंगे तो जो है हमारा वीडियो फिट हो जाएगा। फिर उसके बाद दोस्तों फिर से यहाँ जो पीआईपी वाला आइकन है, बीच में प्लस आइकन, आप लोग यहाँ पर स्टार्टिंग में आकर और फिर से यहाँ प्लस आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। तो जैसे कि मैं क्लिक कर दिया, फिर फोटो वाले आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। फिर उसके बाद दोस्तों आपने जो पहले वीडियो ऐड किया था, तो जैसे कि मैं यहाँ पर ये वाला वीडियो ऐड किया था, आप लोग इसी वीडियो को फिर से सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर नीचे नेक्स्ट आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। तो जैसे कि मैंने नीचे नेक्स्ट आइकन पर क्लिक कर दिया, यह वीडियो जो है हमारा आ गया। फिर आप लोग नीचे जो टूल्स है आप लोग इसे साइड में करिएगा। तो जैसे कि मैं इसे साइड में कर रहा हूँ, तो यहाँ पर जो है हमारा यहाँ पर फिट वाला टूल है, आप लोग इस पर क्लिक कर देंगे तो जो हमारा वीडियो रहेगा वह फिट हो जाएगा। फिर उसके बाद दोस्तों जो है आप लोग नीचे टूल्स को साइड करोगे तो आपको यहाँ पर क्रोमा का ऑप्शन मिलेगा। तो जैसे कि मैं इसे साइड में कर रहा हूँ तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर जो है क्रोमा वाला ऑप्शन है। अगर दोस्तों जो है आप लोग नीचे वाली वीडियो पर सेलेक्ट करोगे तो जो है क्रोमा वाला ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा, इसलिए जो आपको ऊपर वाला जो पीआईपी वाला वीडियो है आप लोग उसी वीडियो को सिलेक्ट करिएगा।
फिर उसके बाद क्रोमा वाले टूल्स पर क्लिक कर दीजिएगा। फिर यहाँ जो गोल सर्कल है आप लोग इसे साइड में करोगे तो इस तरह से होना स्टार्ट हो जाएगा। फिर उसके बाद दोस्तों नीचे जो है आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आप लोग इन दोनों ऑप्शन का भी यूज कर सकते हो। तो जैसे कि मैं इसे अपने अकॉर्डिंग कर ले रहा हूँ, आप लोग इसे 0 ही रहने दीजिएगा। तो जैसे कि मैं इसे फुल नहीं करूँगा, 0 ही रहने दे रहा हूँ। फिर आपको यहाँ पर जो इंटेंसिटी है आप लोग इसे अपने अकॉर्डिंग कर लीजिएगा। तो जैसे कि मैं इसे ज़्यादा करूँगा तो हटने स्टार्ट हो गया। तो जैसे कि मैं यहाँ पर कर दिया तो देख सकते हो दो गोल सर्कल जो मैंने साइड में यहाँ पर कर दिया तो देख सकते हो हट गया। और इसे इंटेंसिटी को मैं फुल कर दिया तो यह जो हमारा वीडियो था यह भी हट गया था। तो आप लोगों को इसे कम रखना, आप लोग देख लीजिएगा गोल सर्कल से और यहाँ इंटेंसिटी से कहाँ पर परफेक्ट हट रहा है। तो जैसे कि देख सकते हो दोस्तों जो है हमारा यहाँ पर जो है यहाँ पर एकदम परफेक्ट तरीके से हट जा रहा है। तो मैं यहाँ पर जो है इसे गोल सर्कल को रहने दे रहा हूँ और इस सिटी को जो है मैं इतना ही रहने दे रहा हूँ। अब जो है हमारा एकदम परफेक्ट तरीके से हट गया है। अब दोस्तों जो है हमें इसमें कलर ग्रेडिंग करना होगा। तो इसके लिए दोस्तों जो है आप लोग पहले यहाँ जो टिक वाला आइकन है आप लोग यहाँ पर क्लिक कर दीजिएगा और देख सकते हो दोस्तों एकदम परफेक्ट तरीके से जो है हमारा मानसून वाला वीडियो भी एडिट हो गया है। आप फिर उसके बाद दोस्तों आप लोग यहाँ पर जो टिक वाला आइकन है आप लोग यहाँ पर क्लिक कर दीजिएगा। अब दोस्तों आप लोग उसी वीडियो पर क्लिक करके रखिएगा। फिर उसके बाद दोस्तों आप लोग टूल्स को साइड करिएगा, फिर यहाँ फिल्टर वाले टूल पर क्लिक कर दीजिएगा। तो जैसे कि मैं फिल्टर वाले टूल पर क्लिक कर दिया, फिर यहाँ ऑब्जेक्ट वाले टूल्स पर क्लिक कर दीजिएगा। फिर उसके बाद दोस्तों आप लोग यहाँ जो कंट्रास्ट है आप लोग इसे थोड़ा सा बढ़ा लीजिएगा। इस तरह से आप लोग अपने वीडियो के अकॉर्डिंग जो है देख लीजिएगा। तो जैसे कि मैं यहाँ पर सिचुएशन को भी थोड़ा सा बढ़ा दिया और ब्राइटनेस को मैं रहने दे रहा हूँ, यहाँ पर थोड़ा सा 6+ कर दे रहा हूँ इसे और इसे मैं रहने दे रहा हूँ। और टेम्परेचर को थोड़ा सा मैं यहाँ माइनस के साइड में रख दे रहा हूँ, जो है हमें अच्छा लग रहा तो मैं इधर इतना रहने दे रहा हूँ। आप लोग कलर ग्रेडिंग को अपने अकॉर्डिंग कर लीजिएगा और इसे रहने दीजिएगा, इसे मत करिएगा। तो जो है मैं इसे रहने दे रहा हूँ। इसका जो है हमारी वीडियो में उतना नहीं फ़र्क पड़ेगा, मतलब इधर करोगे तो वाइट वाला आ जाएगा, उधर करोगे ब्लैक वाला आ जाएगा आपके वीडियो के चारों तरफ। तो इसे रहने दीजिएगा। फिर यहाँ HESCL वाले आइकन पर क्लिक करिएगा। फिर आपके वीडियो में जैसे कि ग्रीन कलर है तो आप लोग ग्रीन कलर को सेलेक्ट करके इस तरह से लाइटनेस को इतना अपने वीडियो के अकॉर्डिंग जो है कर लीजिएगा। और लाइटनेस को आप लोग प्लस के साइड में या माइनस के साइड में जो भी रखना चाहते हो आप लोग अपने वीडियो के अकॉर्डिंग कर लीजिएगा। तो जैसे कि मैं इसे कर ले रहा हूँ और दोस्तों आप लोग इसे 1-2 बार ट्राई करिएगा, इसे बड़े आसानी से आप लोग भी कर लीजिएगा। और शार्पन को मत बढ़ाइएगा, इसे रहने दीजिएगा। फिर उसके बाद दोस्तों इसे जो एक्सपोजर है आप लोग इसे अपने अकॉर्डिंग इस तरह से माइनस, जैसा आपको वीडियो अच्छा लगे आप लोग उतना इसे रहने दीजिएगा। तो जैसे कि मैं इसे इतना रहने दे रहा हूँ और थोड़ा सा मैं इतना पे जो है मुझे ठीक लग रहा है तो मैं इसे रहने दे रहा हूँ। बट जो है पेड़ की डाली हूँ वह पीली हो चुकी है तो मैं फिर से HESCL वाले में आ गया और इसे मैं थोड़ा सा फिर से कलर ग्रेडिंग कर ले रहा हूँ अपने अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर जो है मैं इसे रहने दे रहा हूँ। यहाँ पर इस कलर को मैं यहाँ पर नहीं हो रहा है, पेड़ की डाली को थोड़ा सा चटक करना। तो जैसे कि देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर जो है चटक हो गया। और यहाँ पर रेड वाले आइकन पर क्लिक करके और इसे थोड़ा सा इधर कर दूं और इधर, इसे आप लोग अपने वीडियो के अकॉर्डिंग 1-2 बार कर लीजिएगा। फिर जो है आपको इस तरह से करना आ जाएगा दोस्तों। तो जैसे कि दोस्तों जो है मैंने कर लिया। फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ जो टिक वाला आइकन है आप लोग यहाँ पर क्लिक कर दीजिएगा। तो जैसे कि देख सकते हो दोस्तों एकदम परफेक्ट तरीके से हमारा कलर ग्रेडिंग भी हो गया। फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ जो टिक वाला आइकन है आप लोग यहाँ पर क्लिक कर दीजिएगा। इतना काम कर लेने के बाद दोस्तों आप लोग कलर ग्रेडिंग को अपने अकॉर्डिंग अपने वीडियो के अकॉर्डिंग कर लीजिएगा। अब मैं दोस्तों जो है अपने वीडियो को एक बार प्ले करके दिखा दे रहा हूँ हमारा वीडियो कैसा है एडिट हुआ है। और चाहो तो दोस्तों यहाँ जो सॉन्ग वाला आइकन है आप लोग यहाँ पर क्लिक करके अपने वीडियो में जो है सॉन्ग को ऐड कर सकते हो। बट मैं कहूँगा कि जब आप लोग अपने वीडियो को अपलोड करोगे तो एक ट्रेंडिंग सॉन्ग पर, अच्छे सॉन्ग पर जो है अपना वीडियो अपलोड करेंगे, जिससे आपकी वीडियो वायरल होने में ज़्यादा चांस रहेंगी। तो दोस्तों जो है आप लोग इसी तरह से बड़े आसानी से जो है आप लोग भी मानसून वाली वीडियो को एडिट कर सकते हो। अगर दोस्तों आपकी वीडियो का लेंथ बड़ा रहेगा तब आप लोग जो है स्काई वाले वीडियो पर क्लिक कर दीजिएगा। तो जैसे कि मैं जो है स्काई वाले वीडियो पर क्लिक कर दे रहा हूँ
तो जैसे कि मैं क्लिक कर दिया, फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ जो डुप्लीकेट वाला आइकन है आप लोग इस पर क्लिक कर दीजिएगा। आप लोग इस तरह से जो है इसी तरह से लास्ट तक जो है फिट कर दीजिएगा। तो जैसे कि मैं इसे फिट कर दिया, आप लोग इसी तरह से जो है लास्ट तक कर दीजिएगा डुप्लीकेट करके, जिससे आपकी वीडियो परफेक्ट तरीके से एडिट हो जाएगी। तो गाइज़ जो है मैं इसे फिर से यहाँ से इस तरह से अच्छे से इसे सेट कर दे रहा हूँ और इसे मैं जो है लास्ट तक इसे कर दे रहा हूँ फिट इस तरह से। तो इस तरह से जो मैं कर दे रहा हूँ, तो गाइस देख सकते हो दोस्तों जो है हमारा फिट हो गया है। तो फिर उसके बाद दोस्तों वीडियो को सेव करने के लिए यहाँ जो ऊपर में तीर आइकन है आप लोग यहाँ पर क्लिक कर दीजिएगा। तो जैसे कि मैं यहाँ पर क्लिक कर दिया, फिर आप लोग अपने वीडियो की क्वालिटी सेलेक्ट करके एक्सपोर्ट वाले आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। फिर जो है आपकी वीडियो सेव होना स्टार्ट हो जाएगा। आपको कुछ सेकंड वेट करना रहेगा, 10 से 20 सेकंड जो है 10 से 20 सेकंड में जो है आपका वीडियो सेव हो जाएगा दोस्तों। और दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और दोस्तों जो है मैं अपने वीडियो को एक बार प्ले कर दे रहा हूँ, इसे मैं कट कर दे रहा हूँ, ऐड आ गया है तो इसे मैं कट कर दिया। तो मैं अपने वीडियो को एक बार प्ले कर दे रहा हूँ। तो दोस्तों जो है हमारा वीडियो एकदम परफेक्ट तरीके से एडिट हो चुका है। आप लोग भी इसी तरह से बड़े आसानी स्टेप फॉलो करके आप लोग भी इसी तरह से मानसून वाली वीडियो को एडिट कर सकते हो। और दोस्तों आप लोग किस प्रकार की वीडियो एडिटिंग करना चाहते हो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं उस टॉपिक पर जो है वीडियो बना दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।